truck yellow color. Tractor yellow color. Tractor green color. Limousine yellow color. Baby bus yellow and pink color. Police jeep pink color. वाओ गाइस, यहाँ पे बहुत सारे कलरफुल टॉयज। चलो देखते हैं कौन कौन से टॉयज हैं। वाओ गाइस, ब्लू और ग्रीन कलर में बोट, ब्यूटीफुल। ये सीएनजी ऑटो रिक्शा पिंक और येलो कलर में। हैप्पी सीएनजी ऑटो रिक्शा, ब्यूटीफुल, वेरी नाइस। येलो कलर में रोबोट कार। चलो इसे देखते हैं कि ये रोबोट कैसे बनती है। वाओ ब्यूटीफुल कार। चलो इसका रोबोट बनाते हैं। ये रोबोट निकल आया। वाओ गाइस, ब्यूटीफुल कार, रोबोट एंड कार। चलो चलो गाइस, ये क्या है? ट्रैक्टर ग्रीन कलर में। वाओ गाइस, ब्यूटीफुल। चलो इसको भी चलाते हैं। ये ब्लू और वाइट कलर में एलिफेंट पुलिस बाइक। वाओ गाइस, ब्यूटीफुल। चलो इसको भी चला के देखते हैं। वाओ गाइस, यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स और टॉयज नज़र आ रहे हैं। चलो सबसे पहले ये ट्रैक और ट्रेन। चलो ट्रेन। वाओ गाइस, ये छोटी सी मिनी ट्रेन। चलो इसको चलाते हैं। देखो गाइस, ट्रेन चल रही हो, पटरी से नीचे उतर गई। चलो दोबारा इसे यहाँ ट्रैक पे लाते हैं। ये ग्रीन कलर में हॉर्स डांस कर रहा है। वाओ गाइस, ब्यूटीफुल। ये गाइस मंकी, बंदर। चलो इसके डांस देखते हैं। ये मंकी तो जंप कर रहा है। वाओ गाइस, ये जंप। चूज़ा, पिंक कलर में चूज़ा। वाओ गाइस, ब्यूटीफुल, वेरी नाइस। चलो इसका डांस देखते हैं। ये ओ गाइस, ये शेर। ये गाइस, चलो इसे ये एनिमल ट्रक के पिंजरे में बंद करते हैं। ये शेर को रखा और ये इसका पिंजरा बंद करते हैं। ये गाइस का पिंजरा बंद कर दिया। चलो ये क्या है? वाइट कलर में एलिफेंट। चलो गाइस, इसको भी
इसकी गाड़ी पे रखते हैं। ये गाइस यहाँ गाड़ी पे रखा और इसका ये पिंजरा बंद कर देते हैं। ये गाइस पिंजरा बंद कर दिया। ये देखो गाइस वाइट और येलो कलर में एनिमल ट्रक। ये एक और येलो और ऑरेंज कलर में एनिमल ट्रक। चलो चलाते हैं इस ट्रक को और यहाँ ट्रेन ट्रैक के पास खड़ा कर देते हैं। चलो गाइस दूसरा ट्रक लेके आते हैं। ये दूसरा ट्रक आ गया। चलो गाइस बारी बारी ये सब जो पेट्स हैं इनको लेके यहाँ ट्रेन ट्रैक के पास खड़ा करते हैं। वाओ गाइस यहाँ पे भी कुछ टॉयज हैं। ABCD ट्रक। वाओ गाइस ये है ABCD ट्रक रेड कलर में। वाओ ब्यूटीफुल वेरी नाइस। चलो इसको चलाते हैं। ये गाइस वाओ गाइस ये ऑरेंज कलर में ट्रैक्टर। वाओ ब्यूटीफुल। चलो इसको भी चलाते हैं। वाओ गाइस वाइट और ब्लू कलर में। वाओ गाइस वाइट और ब्लू कलर में एरोप्लेन। चलो इसको चलाते हैं। ये गाइस ब्यूटीफुल। वाओ गाइस रेड कलर में रोबोट। इसके बाजू ऊपर करता है ये। वाओ गाइस ब्यूटीफुल वेरी नाइस। ओ नो ये क्या। वाओ गाइस JCB एक्सीवेटर। वाओ ब्यूटीफुल। चलो इसको चलाते हैं। ये वाओ गाइस एक्सीवेटर मशीन ब्लू कलर में एक्सीवेटर मशीन। चलो वाओ ब्यूटीफुल। ओ नो नो गाइस यहाँ पे तो एक्सीडेंट हुआ है। दो गाड़ियाँ उल्टी पड़ी हैं। चलो चलो इनको सीधा करते हैं। हम एक्सीवेटर मशीन को लेके आते हैं। ये एक्सीवेटर मशीन आ गई और ये गाड़ी को सीधा करते हैं। ओ वाओ गाइस ये गाड़ी सीधी हो गई और ये क्या है मॉन्स्टर ट्रक। वाओ गाइस ग्रीन कलर में मॉन्स्टर ट्रक। चलो चलो गाइस अब दूसरी गाड़ी को सीधा करते हैं। ये गाइस एक्सीवेटर मशीन आ गई। चलो गाइस गाड़ी को सीधा करते हैं। ये गाइस गाड़ी सीधी हो गई। चलो देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है। वाओ गाइस बेबी परफेक्ट स्कूल बस। वाओ ब्यूटीफुल पिंक और येलो कलर में इसको खड़ा यहाँ करते हैं और ये मॉन्स्टर ट्रक को भी लाके यहाँ इसके पास खड़ा कर देते हैं। वाओ गाइस यहाँ पे भी कुछ छोटे छोटे से टॉयज हैं। वाओ गाइस ये छोटी छोटी सी डक ब्लू कलर में। वाओ ब्यूटीफुल येलो कलर पर्पल कलर पिंक कलर रेड कलर ग्रीन कलर। वाओ गाइस ये स्पोर्ट्स कार छोटी सी मिनी स्पोर्ट्स कार मैक्स स्पोर्ट्स कार ब्लैक कलर। ये येलो कलर। ये ब्लू कलर में स्पोर्ट्स कार। ये ऑरेंज कलर में मैक्स स्पोर्ट्स कार। ये येलो कलर में पावर स्पोर्ट्स कार। वाओ गाइस ब्यूटीफुल। ये ग्रीन कलर में स्पोर्ट्स कार।
वाओ गाइस, ये मिनी वैन RV5 वैन ग्रीन कलर में, ये वाइट कलर में और ये ऑरेंज कलर में RV5 वैन। वाओ गाइस, ये एक और वाइट कलर में RV5 वैन। वाओ गाइस ब्यूटीफुल, ये ऑरेंज कलर में और ये येलो कलर में RV5 वैन। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो।